गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। इंग्लिश में आज का टॉपिक है साउंड ऑफ यू। क्या है टॉपिक? साउंड ऑफ यू। देखिए, अब हमने साउंड ऑफ ए, ई, आई, ओ, यू तक, ओ तक पढ़ लिया। आज हम पढ़ेंगे यू। देखिए, एच यू टी हार्ट, जे यू जी जग, बी यू एस बस। इन सब में कौन सा साउंड आ रहा है? साउंड ऑफ यू। एन यू टी नट, टी यू बी टब, सी यू बी कब। ये सब क्या है? साउंड ऑफ यू। अब देखिए, सी यू टी कट, आर यू बी रब, एन यू टी नट, एस यू बी सब, एच यू टी हट, बी यू एस बस। इस तरह से हम साउंड ऑफ यू दोबारा से देखिए कैसे पढ़ेंगे। एच यू टी हट, हट मीन्स क्या होती है? झोपड़ी। जे यू जी जग, बी यू एस बस, एन यू टी नट, एंड टी यू वी टब, सी यू वी कब। इस तरह से हमें और मोर बहुत सारे वर्ड साउंड ऑफ यू के लिखने हैं और पढ़ने हैं। ओके, बाय।